वेनेजुएला के राष्ट्रपति निकोलस मादुरो को जब अमेरिका गिरफ्तार करने जा रहा था तो अमेरिका के सोल्जर्स सील कमांडोज अपने हेलीकॉप्टर के ऊपर ड्राम के आकार का माइक्रोवेव बांध के लाए थे। जो सब अमेरिकी सील कमांडोज के जो हेलीकॉप्टर थे, इन हेलीकॉप्टर्स के आगे यहाँ पर ये जो हेलीकॉप्टर इसी में बांध दिया था वो माइक्रोवेव। पूरा एरिया में उसने माइक्रोवेव मार दिया। माइक्रोवेव मारते उनके खून के अंदर के पार्टिकल्स मूव करने लगे और उनका अंदर के खून का टेम्परेचर बढ़ गया। लंग्स, हार्ट, फेफड़ा, नाक, ब्रेन कुछ काम ही नहीं कर रहा है। किसी का किडनी भी दर्द कर रहा है, लीवर भी दर्द कर रहा है, हार्ट भी दर्द कर रहा है, ये हो रहा है, नाक से खून आ गया, पतली नसें फट गई, टेम्परेचर अजीब हो गया। एक को गोली चलाने की जरूरत ही नहीं पड़ी। वेनेजुएला के राष्ट्रपति निकोलस मादुरो को जब अमेरिका गिरफ्तार करने जा रहा था तो अमेरिका के सोल्जर्स सील कमांडोज अपने हेलीकॉप्टर के ऊपर ड्राम के आकार का माइक्रोवेव बांध के लाए थे और बहुत हाई पावर का माइक्रोवेव लाए थे। और वो क्या कर रहा था, माइक्रोवेव इस जो हाई पावर का लेके आए थे सब उस हाई, इसमें उस इतना खतरनाक था उसका, मादुरो की पूरी सेना कंफ्यूज हो गई। मादुरो की पूरी बिल्डिंग थी और इस बिल्डिंग में अलग अलग फ्लोर था और मादुरो यहाँ कहीं थे यहाँ। अब उसके सैनिक इसके ऊपर सुरक्षा में खड़े थे, कुछ यहाँ खड़ा है, कुछ यहाँ खड़ा है। यहाँ पर जो सब अमेरिकी सील कमांडोज के जो हेलीकॉप्टर थे, इन हेलीकॉप्टर्स के आगे यहाँ पर ये जो हेलीकॉप्टर इसी में बांध दिया था वो माइक्रोवेव और यहाँ से निकल रहा था माइक्रोवेव। अब ये माइक्रोवेव दिखेगा तो है नहीं। क्या हमें अपने मोबाइल का नेटवर्क दिखता है? क्या हमें अपने मोबाइल का नेटवर्क दिखता है? नहीं दिखता है। हमें हमारे मोबाइल का नेटवर्क ही नहीं दिखता है, लेकिन नेटवर्क तो आ जाता है। ये पूरा एरिया में उसने माइक्रोवेव मार दिया। माइक्रोवेव मारते उनके खून के अंदर के पार्टिकल्स मूव करने लगे और उनका अंदर के खून का टेम्परेचर बढ़ गया। लंग्स, हार्ट, फेफड़ा, नाक, ब्रेन कुछ काम ही नहीं कर रहा है। किसी का किडनी भी दर्द कर रहा है, लीवर भी दर्द कर रहा है, हार्ट भी दर्द कर रहा है, ये हो रहा है, नाक से खून आ गया, पतली नसें फट गई, टेम्परेचर अजीब हो गया। एक को गोली चलाने की जरूरत ही नहीं पड़ी। मारा, एकदम छटपटा गया, शरीर समोसा की तरह अंदर से गर्म हो गया, एकदम मारा, एकदम तहस नहस कर दिया एकदम। उसके सैनिक बंदूक लेके गिर के, कोई उल्टी कर रहा है, किसी के नाक से खून आ रहा है, किसी के कान से खून आ रहा है। अमेरिकी सैनिक जब ये मार दिए सब, तब अमेरिकी सैनिक इसका पावर कट कर दिए। पावर कट हो गया। जब पावर कट हो गया तब अमेरिका के सील कमांडो उठे। अब मादुरो को उठाए, कहें देखो ये तुम्हारा कमांडो है, ये तुम्हारा कर्नल, मेजर, इसको देखो उल्टी हो रहा, ये तो ससुरा मरिए गया। ये है, चलिए मादुरो साहब चलिए, आप पढ़ लिए रहते खान सर का फिजिक्स, फाउंडेशन 300 रुपया का आता है, तो ये हाल नहीं होता। समझ में आया? क्लासे नहीं किया था तो गिरफ्तार होकर जाएगा। आगे बढ़ते हैं। बिल्कुल सर, अंडरस्टैंड। हाँ अंडरस्टैंड। उनके अंदर का खून जो है ना, पानी की तरह खौल गया था। वो बेचारा सब आज भी याद करके कांप जाता है सर, समझे? पूरा तबाह कर दिया। सर मादुरो को क्यों नहीं हुआ? जोसेफ मादुरो कमरे के अंदर थे जोसेफ मादुरो। सैनिक जो बाहर थे उनको मार दिया। बाकी जो सैनिक कंपार्टमेंट के बाहर, किसी की भी सुरक्षा बाहरी गेट में करिएगा कि बेडरूमों में घुस के सुरक्षा करिएगा। दूसरी हेलीकॉप्टर दूसरे ओर से माइक्रोवेव छोड़ रही थी, तो वहां पर अमेरिका ने गोली ही नहीं चलाई। उसके 3-4 हेलीकॉप्टर लगे थे, साइड में माइक्रोवेव फेंकते रहते थे। अब माइक्रोवेव डायरेक्ट एनर्जी है। अब जैसे यहाँ फेंक रहे हैं, जब वो अमेरिकी सैनिक आ रहे थे तो हटा ले रहा था, डायरेक्शन को क्या कर ले रहा था, हटा ले रहा था, डायरेक्शन को हटा लेता था। और अमेरिका ने इसका परीक्षण अपने जेल में उपस्थित कैदियों के ऊपर किया था। समझ में आ गया? यही चीज का परीक्षण नीट पेपर लीक किए हुए सबके ऊपर कर देना चाहिए और माइक्रोवेव मार के छोड़ देना चाहिए जब तक अगला पेपर नहीं हो जाता है। समझ में आया? यही माइक्रोवेव मारने की जरूरत है इनके ऊपर। समझे? लड़की सब लिख रही है सर
यही छोटा माइक्रोवेव ले जाएंगे टॉर्च साइज का ससुराल अपने, टॉर्च में यही वाला लेके जाएंगे ससुराल में। जो डिस्टर्ब किया एकदम एकदम हार्ट बीटे भड़का देंगे उसका। जो आगे बढ़े, अंदर से जल जाएगा, अंदर से। अच्छा, माइक्रोवेव वहीं ज्यादा काम करेगा जहां पानी है, माइक्रोवेव वहीं काम करेगा जहां पानी है। जिस चीज के अंदर पानी नहीं है उस चीज को गर्म नहीं करेगा। क्या माइक्रोवेव के अंदर अगर हम कटोरा रख दें और इसमें हम मान के चलिए एक समोसा रखें, तो बताइए केवल समोसा गर्म होगा या कटोरा भी गर्म होगा? केवल समोसा गर्म होगा या कटोरा भी गर्म होगा? केवल समोसा। जिसमें पानी है बस मूवमेंट उसी में कराता है। अब वाइब्रेट झंझनाता नहीं है, उसके पार्टिकल्स को हिला देता है माइक्रोवेव, उसके एकदम अंदर न्यूक्लियस को वाइब्रेट करा देता है। तो कटोरा एकदम ठंडा रहेगा, लेकिन समोसा निकालेंगे तो बाप रे एकदम उसको अंदर से खौला देगा। यहाँ पे समझ में आया? जो सब मादुरो कैसे धरा के चले गए थे। सर आपको ये बात कैसे पता चला? ले यार, एक तो तुम लोग हमेशा यही बतिया पूछते हो, आपको कैसे पता चला? हमको तुम अंगूठा छाप टेप समझते हो क्या? मार देंगे यहाँ पे। नेता थोड़े हैं कि हमारा कुछ पता नहीं रहेगा। माइक्रोवेव को कैसे बचा जा सकता है? माइक्रोवेव को बचने के लिए अल्युमिनियम का चादर ओढ़ लो। समझ में आया? उसके अलग अलग कुछ उसको रोकने के मेटल्स आते हैं जिसको आपको तिरपाल छाना पड़ेगा। तो भैया हमारे जितने बड़े अधिकारी हैं उनके बाहर मेटल का तिरपाल छाना पड़ेगा। नहीं, रोटियां वोटियां लपेट देते हैं लोग, तो उसको तिरपाल छाना पड़ेगा। अलग अलग मेटल्स के कुछ मेटलर्जी करके बनाना होगा। जो मेटल्स माइक्रोवेव को रोक सकते हैं वही रोक पाएंगे, अदरवाइज में नहीं रोक पाएंगे। जो माइक्रोवेव को रोक सकते हैं वही रोक पाएंगे, क्योंकि वो माइक्रोवेव किसी भी पार्टिकल के अंदर से भी निकल सकता है।